और वहीं छिंदवाड़ा में कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में एसआईटी की टीम आज तमिलनाडु पहुंचेगी। दवा कंपनी से जुड़े हुए लोगों से पूछताछ की जाएगी। फैक्ट्री में जाकर सबूत जुटाए जाएंगे। मामले में पूछताछ के बाद कुछ और आरोपी बनाए जा सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम नागपुर पहुंच चुकी है। इलाज और मेडिकल रिपोर्ट की जांच करेगी और मानवाधिकार आयोग ने भी इस मामले का संज्ञान लिया है। तो एसआईटी आज तमिलनाडु पहुंचेगी। दवा कंपनी से जुड़े हुए लोगों से पूछताछ की जाएगी और फैक्ट्री पहुंचकर जहां पर यह दवा बनती थी उस फैक्ट्री में पहुंचकर सबूत जुटाए जाएंगे। तो बताया जा रहा है कि मामले में पूछताछ के बाद कुछ और लोगों को भी एसआईटी आरोपी बना सकती है। स्वास्थ्य विभाग की टीम नागपुर पहुंच चुकी है और इसको लेकर मानवाधिकार आयोग ने भी इस मामले पर संज्ञान लिया है।